ये बताइए सर, इनका आपने ट्रीटमेंट दिलाया जी पूरा भरोसा करके, और हाँ आप जी। यहाँ अलीगढ़ में आए, ट्रीटमेंट लिया। आप जी। आप कहाँ से? मैं गुड़गांव से। गुड़गांव से। तो मैम, आपको कब से तबीयत होती है? मेरे को 10 साल हो गए। 10 साल से थी। क्या क्या प्रॉब्लम थी आपको? मेरे को एक तो सर्वाइकल था, सर्वाइकल तो पहले से ही था। ठीक है। फिर धीरे धीरे मेरे घुटनों में दर्द आया, ठीक है। घुटनों में बहुत दर्द रहने लगा, पेट में दर्द रहने लगा, दवाइयाँ खाती रही, तो एक्सरे कराया, MRI कराई, गैप बता दिया, गैप में बताया ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन के अलावा कोई ट्रीटमेंट नहीं है आपका? नहीं, दवाई खाती रही मैं दर्द की, इधर उधर से लेती हुई, आराम नहीं आया। अच्छा, थोड़ा सा ये बताएं, ऑपरेशन क्यों नहीं कराया था आपने? मेरे को डर लग रहा था, कि ऑपरेशन में मतलब सही नहीं कई हो पाता? जनों का खराब हो गया था। खराब हुआ था, इसलिए आपने ऑपरेशन नहीं कराया? नहीं कराया। ऑपरेशन में कोई इलाज नहीं है। जी। तो आपने 10 साल से ये अपनी परेशानी झेलती हुई आई। जी आपने हमारी वीडियो देखी, जी, और वीडियो देखने के बाद में आपने ये विश्वास करा हमने, हम आ गए। आगे और ट्रीटमेंट और एक लिया। हाथ भी नहीं उठ रहा था इनका। और ये हाथ मेरा 1 महीने से बिल्कुल ही नहीं उठ रहा था, उठने बंद हो गया था। बिल्कुल अब इतना ही रहता था। अब ये 1 ही दिन में उठ गया, एक ही दिन में ठीक होगा। और ऊपर दोनों हाथ देखना। दोनों उठ रहे हैं। अब ये बताइए, यहाँ पे दर्द है अब आपके? नहीं, अब दर्द अच्छा, सर में, सर में तो है शोल्डरों में, ही नहीं, कमर में, नहीं, घुटनों से चल के दिखाना, क्योंकि घुटनों में चल रही हूँ ठीक, देखते चलो। घुटनों से बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ। खाना नहीं खाया जाता था इनसे, अच्छा अच्छा। बहुत परेशान थी। कई दफ़ा तो इस हाथ से तो खाना ही नहीं खा पाती थी। अच्छा हाँ, बाल नहीं बनाती थी, अच्छा। खाना भी नहीं खाती थी। अब एक चीज़ बताऊँ, तुमने ये और कहा था आपने कि ये वारसी चौराहे से यहाँ 1 घंटे में आ पाई थी। एक यहाँ से अपने वाले से ढाबे से, चौथी ढाबे से। यहाँ से 1 घंटे में? हाँ, जितनी बात इनको से? पहले भेज दिया था मैंने अच्छा जी। ढाबे हाँ। पे से। मैंने कहा आप जाओ, पर्चा लगा देना, मैं आ रही हूँ धीरे धीरे। 1 घंटे में आई थी मैं यहाँ तक। और चली कितनी और देर में गई? चली मैं 5-10 मिनट में चली गई यहाँ से जब गई हूँ। पहली और दफ़ा। कल देखो क्वारसी तक मैं पैदल गई हूँ, अच्छा, और आज क्वारसी से पैदल आई हूँ, वारसी से पैदल आई, पैदल चली गई। पैदल गई। तो कितनी अच्छी बात है। बहुत तो आपको अच्छी बहुत बात है। खुशी है? बहुत बहुत तो आप- खुशी है। आप बहुत सब क्या खुश हूँ। मैं मैसेज तो ये देंगे? कहती हूँ भाई, जो भी कोई तबीयत जिनकी भी खराब है वो सब आए और अपना ट्रीटमेंट कराएं। और तुम क्या नहीं, खाना भी नहीं खा खाना नहीं खा पाती थी बिल्कुल, मतलब हाथ से नहीं खा पाते या पेट नहीं, पेट खाना ही गड़बड़ा? नहीं, हाथ से नहीं खा पाती थी। हाथ से नहीं खा पाते। हाथ ही नहीं उठता था इनका। अच्छा, ये ये बताइए, हाथ पेट- चलता नहीं था। पेट को भी कुछ हल्का पन लगा? हाँ, पेट हल्का हो गया मेरा। ये दर्द था जो, वो दर्द भी नहीं है। हम बहुत ये- आराम है मुझे। हाँ, हम तो यही मैसेज देते हैं जिनके हाथ पैरों में मेरे ऐसी साथ डिफिकल्टी सर है, और कोई भी परेशानी आएंगे है, तो वो क्योंकि आए। बहुत और जनों के डॉक्टर साहब फोन आ रहे हैं मेरे पास। का हाथ का हमको इतना मतलब विश्वास हुआ। मैंने काफ़ी वीडियो देखी, और जगहों की भी, दिल्ली की भी और गुड़गांव की, कई जगह की, मगर इनके हाथ का जो जस देखा, तो उस जस को देखते हुए मेरे को भरोसा हुआ, और मैं यहाँ अलीगढ़ इनको लेके आया। आँख भी ठीक है। और आज मेरे को 5 रोज हो गए अलीगढ़ में होटल में रुका हुआ हूँ। डेली होटल का भी किराया है, और जो डॉक्टर साहब का ट्रीटमेंट का था वो हमने इनको जमा किया, मगर हमें वो दुख नहीं रहा, क्योंकि मेरी मिसेस आज ठीक है, अच्छी तरह से चलती है, अच्छी तरह से खाना खा पाती है, कोई परेशानी नहीं है। अच्छा, एक चीज़ और कितनी बंदर नहीं किया, ये एक जो मुझे बता रही कान में चुपचाप, इसमें आवाज़ जा रही माइक में, वो बताएं क्या आराम और लगा आपको? मेरी आंखों में ना रोशनी भी कम हो रही थी, आंखों की रोशनी ठीक हो रही है। दूसरा, अब मैं सीढ़ी भी चढ़ जाती हूँ, अच्छा अच्छा। जबकि सीढ़ी न चढ़ पाती थी ना उतर पाती थी, जब सीढ़ी भी चढ़ जाती है चढ़ जाती हूँ। तो आपको बहुत खुशी है? बहुत बहुत खुशी है। बहुत धन्यवाद जी। और डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद डॉक्टर साहब को तो पहले धन्यवाद है। और हम ये कहते हैं कि भाई जो भी लाखों आए सब हजारों ठीक मरीजों होंगे। का इलाज करें, और इसी तरह ठीक होकर जाएं, जैसे आज हम ठीक होकर जा रहे हैं। हम खुश होके जा रहे हैं और भी खुश होके जाएं। तो नहीं लेना, और बुला लीजिए।